नमस्कार रक्षा, मैं यहाँ जयपुर का रहने वाला हूँ और मेरा नाम है रामवीर शर्मा। मैं एक सर्विसमैन हूँ, पहले सेना में था, उसके बाद टीचिंग डिपार्टमेंट में था, अभी रिटायर हुआ हूँ। तो रिटायरमेंट के बाद मैं यहाँ सेटल हो गया हूँ जयपुर में। और मुझे स्किन प्रॉब्लम रहती थी, स्किन डिजीज की। तो मेरे को इस जगह पर जो है काफ़ी बड़ा दर्द हो गया था और कई महीने रहा, 5-6 महीने में दवाई लेता रहा और एलोपैथिक मेडिसिन ली काफ़ी। तो उससे थोड़ा टेम्परेरी हो जाता था, उसके बाद फिर हो जाता था। तो बहुत खुजली होती थी, बड़ा परेशान था काफ़ी। उसके बाद यहाँ गेटवेल होम्योपैथिक का पता लगा डॉक्टर श्वेता जी के पास, तो यहाँ आए। तो इनसे मैंने नियमित रेगुलर दवाई ली और मुझे 2-3 महीने में काफ़ी लाभ हुआ, बहुत हुआ और बिल्कुल भी कोई इसमें वो नहीं है। और उसके लिए जो है उसके बाद बलगम, मुझे बहुत गले में ऐसा रहता था जैसे कुछ अटका हुआ हो, फंसा हुआ हो, बहुत बलगम रहती थी और ऐसे ही गले में खांसने की ऐसी आदत रहती थी, लेकिन वो बहुत ठीक लगा। और यहाँ से जो है मुझे अब काफ़ी लाभ है, 60-70% लाभ मुझे अभी है और मैं नियमित इनकी दवाई ले रहा हूँ और मैं इनका बड़ा धन्यवाद करता हूँ। इन्होंने बहुत अच्छा वो किया और आगे से भी ना हो तो डॉक्टर बड़ी गहराई से उसको देख करके पूरा और जो है दवाई इसकी कर रहे हैं नियमित रूप से। और मैं तो बड़ा आभारी हूँ, बड़ा धन्यवादी हूँ इनका, इन्होंने मुझे ऐसा ये लाभ दिया और आगे से ना हो, क्योंकि जो होम्योपैथी दवाई है ये बिल्कुल जड़ से निकालती है अंदर जा कर के। और इसका ये है कि दोबारा फिर वो चीज़ दोबारा नहीं होती है और ऐसा ही हमें चाहिए। तो मैं आशा करते हैं कि आगे भी जो थोड़ा बहुत है वो भी हमारा ठीक हो जाएगा इनके उससे। और बहुत अच्छा इनका ट्रीटमेंट है, बहुत अच्छा उपचार है, बहुत अच्छी।